अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। मैं हूं जवाद रज़ा और आप देख रहे हैं टेकफुल गैजेट्स। जी, मेरा पुराना पीसी है जो कि पहले मैं छोटी मोटी गेम खेल लेता था लो सेटिंग्स पे, तो सोचा अब क्यों ना इसको अपडेट कर लिया जाए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं केसिंग के बारे में। केसिंग हमने ली है रेड मैक्स की, इसकी कीमत है तकरीबन 7,000 रुपये और ये एलईडी फैंस के साथ आता है। तो अब बात कर लेते हैं पीसी स्पेसिफिकेशन की। प्रोसेसर हमने कोर i5 थर्ड जनरेशन, पावर सप्लाई 500 वाट, ग्राफिक कार्ड RX 550, 8 GB रैम्स और मदरबोर्ड MSI का H61 4 स्लॉट्स वाला।
हेडफोन की बात कर लें तो हमने लिए हैं RGB वाला हेडसेट, जिसकी प्राइस तकरीबन 2000 रुपीज़ है। और वाईफाई के लिए हमने TP-Link USB कनेक्ट की हुई है। और अब बात करते हैं माइक्रोफ़ोन की। माइक्रोफ़ोन हमने लिया है BM800, जिसकी प्राइस तकरीबन 6000 रुपीज़ है। दराज से लिया था सेल में। इसकी अनबॉक्सिंग मेरे चैनल पे है, तो जाकर अगर आप चाहते हैं तो जाकर देख लें। मैं आई बटन में भी डाल दूँगा। तो ये थी आज की वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।